अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, KH कंप्यूटर में आपको खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, ये आज मेरे पास लैपटॉप है HP फोलियो 9470M। ये लैपटॉप पावर का इशू कर रहा है और इसको हम अगर स्विचिंग ऑन करते हैं तो ये लैपटॉप स्विच ऑन भी नहीं होता और स्टिल इसकी आप चेक कर सकते हैं कि स्क्रीन पे भी कोई डिस्प्ले और कोई पावर का कोई साइन नहीं है। अगर हम इसकी जो स्टेटस लाइट्स हैं उनको चेक करें, ये आपके सामने जो चार्जिंग की लाइट है वो ऑरेंज और वाइट ब्लिंक कर रही है, जिसका मतलब ये है कि ये पावर का इशू है, पावर रिलेटेड इशू है। तो इस तरह का इशू इंटरनल भी हो सकता है, मदरबोर्ड का पावर सोर्स के रिलेटेड भी हो सकता है। लेकिन फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल हम जो है वो चार्जर चेक करेंगे कि चार्जर का इशू तो नहीं है। तो चार्जर हम रिप्लेस करते हैं। इसका अपना जो चार्जर है वो स्मार्ट चार्जर है, छोटा, कम एम्पेयर वाला, कम वाट वाला। हम चार्जर चेंज करके लगाते हैं तो चेक करते हैं कि ये इशू किस चीज़ का है। तो आइए दोस्तों, चार्जर चेंज करते हैं और चेक करते हैं कि ये इशू हमारा फ़िक्स होता है या नहीं। ये चार्जर मैं इसको उतार देता हूँ। दोस्तों, ये इस मॉडल का चार्जर है, आप चेक कर सकते हैं। इसकी स्पेक्स वगैरह ये आपके सामने हैं। ये दोस्तों इसकी रीडिंग है 19.5 वोल्ट और 2.3 एम्पेयर का ये चार्जर है हमारा। तो हम इसके अल्टरनेट चार्जर हम जो है वो चेक करते हैं और लगा के चेक करते हैं कि ये किस चीज़ का। ये चार्जर मैंने दूसरा ले लिया है। ये चार्जर एम्पेयर इसके थोड़े से ज़्यादा हैं, मतलब 4.7 एम्पेयर है और 19 वोल्ट है और 90 वाट का है। तो कोशिश करें कि चार्जर जो आपकी बुक के साथ आया है या उसके साथ मैचिंग का है वही यूज़ करें। रिकमेंडेड तो यही है, लेकिन ये मैं आपको चेक करने के लिए सिर्फ समझाने के लिए बता रहा हूँ कि आपको समझ आ जाए कि एक्चुअल फॉल्ट है किस चीज़ का। दोस्तों, ये चार्जिंग की लाइट जो है वो स्टेबल है और अगर हम इसको यहाँ पे से स्विच ऑन करते हैं तो आप देखें कि ये लैपटॉप जो है आप देखें लैपटॉप ऑन हो चुका है। ये दोस्तों चार्जर का ही इशू है, पावर का इशू है। एक्चुअली जो चार्जर इसका अपना है वो पावर डाउन कर गया है, जिसकी वजह से जो है लैपटॉप को प्रॉपर जो है वोल्ट नहीं मिल रहे, जिसकी वजह से आपका जो लैपटॉप है वो पावर ऑन का इशू कर रहा है। तो इसके अलावा भी डिफरेंट टाइप का इशू हो सकता है, लेकिन ये डायग्नोस करने के बाद ही एक्चुअली पता लगेगा कि इशू है किस चीज़ का। लेकिन ये जो अभी फॉल्ट आ रहा था आपके सामने मैंने चेक किया है